A set of boxes belonging to Gumnami Baba, believed to be Netaji Subhash Chandra Bose in disguise, were put on display by Faizabad District Treasury in Uttar Pradesh. Shakti Singh, chief of Subhash Chandra Bose Rashtriya Vichar Kendra, Faizabad, informed that a German binocular, some expensive watches and an England-made typewriter are amongst the relics recovered from the secret box. आज तो भी सामान खुलने की शुरुआत ही हुई है और शुरुआत में सबसे महत्वपूर्ण चीज जो मिली है वो जो नेताजी के इस्तेमाल करने वाली रोलेक्स घड़ी हुआ करती थी वो यहाँ पर मिली है। इसके अलावा एक ओमेगा घड़ी भी इस्तेमाल करते थे वो भी यहाँ पर मिली है। क्या वजह है कि जो नेताजी जिन घड़ियों को इस्तेमाल करते थे वही घड़ियाँ गुमनामी बाबा के पास से मिल रही हैं। और इसके अलावा एक बहुत महत्वपूर्ण बात जो ये है कि हमारे एक नहीं बल्कि दो सरसंघ चालक माननीय गुरु गोलवलकर साहब और सुदर्शन जी, दोनों लोगों के सीधे संपर्क सूत्र जो हैं कहीं न कहीं से गुमनामी बाबा से थे। उनके पत्र में बात साफ जाहिर होती है। और माननीय सुदर्शन जी ने तो यहां तक कहा था कि सन 85 तक नेताजी सुभाष चंद्र बोस जीवित रहे हैं। इस बात के पूरे प्रमाण हैं और तमाम अखबारों में उनका यह वक्तव्य भी छप चुका है। अब तक मुख्य कौन सा सामान मिला है? अब तक कितने बक्से खोले जा चुके हैं? लगभग सारे बक्से खोले जा चुके हैं। ये आखिरी बक्सा चल रहा है इस समय। और आज में जो सामान निकले हैं जो मैंने बता दिया आपको, 2 घड़ियां हैं जो हाथ में पहनने वाली हैं और एक घड़ी जो है पॉकेट में रखने वाली है। इसके अलावा कुछ विदेशी सिगार पाइप भी वहां पर मिले हुए हैं उनके सामानों में। जी, अगर इस संक्षेप में कहें तो उसको अब तक जितने बक्से खोले गए हैं, कुल कितने बक्से खोले गए हैं और उसमें अगर महत्वपूर्ण वस्तुएं जो नेताजी से सीधे कनेक्ट करती हैं वो कौन कौन सी वस्तुएं हैं? देखिए, यहाँ तो जो जितनी भी चीजें निकल रही सब कहीं ना कहीं से वो नेताजी से संबंधित जरूर आ रही हैं। ये बात हो सकता है बहुतों के लिए नई हो, लेकिन चूंकि मैंने अपने सामने सारे सामानों को इन्वेंट्री बना के यहाँ पर आते हुए देखा है और मैं उनके साथ 3 वर्ष बिता के ये भी देख चुका हूँ कि कौन कौन चीजें उनके इस्तेमाल में आती थी। लगभग सभी वस्तुएं ऐसी हैं जो कहीं ना कहीं से इशारा करती हैं कि वो नेताजी से संबंधित है। इनमें खास चीजों में जैसे आप देख लीजिए कि इंग्लैंड का बना हुआ टाइपराइटर है, जर्मनी की बनी दूरबीन है और आज के सामानों में एक जर्मनी की बनी सुइयां निकली हैं। अब आप सोचिए आदमी कितना सिस्टमेटिक है जिसके पास की एक पैकिंग में, जर्मनी की पैकिंग में कपड़ा सिलने की सुइयां रखी हुई हैं। कोई सामान रोजमर्रा के काम आने वाला ऐसा नहीं जो इनके पास से ना निकल रहा हो। Earlier, the centre had unveiled the digital version of at least 100 declassified files relating to freedom fighter Netaji Subhash Chandra Bose at the National Archives of India on his birth anniversary on January 23. A mystery has been shrouding Netaji's sudden disappearance and death for years. Correspondent Amit from Faizabad for ANI.